जय हिंद दोस्तों। तो आज हम वो जो दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी डीडीए का जो जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था और उसकी आंसर की आ चुकी है। तो आप सभी ने आंसर की अपनी अपनी आंसर की तो देख ही लिया होगा और स्कोर भी आप लोगों ने अपना काउंट कर लिया होगा। ठीक है, तो आगे अब क्या करना है उसी से रिलेटेड हम आपको इसके बारे में जानकारी देंगे कि हमारा मेंस की तैयारी क्या है, मेंस की स्ट्रेटजी क्या रहेगी और रिजल्ट आने की संभावना कब कब तक है। और हमारा जो इस बार हमारे बिल्कुल सीजीएल मतलब एसएससी का पैटर्न बिल्कुल फॉलो कर रहा है ये। तो इसमें हमारा कंप्यूटर और टाइपिंग का क्या रोल होगा, कैसे तैयारी करें, तो ये सब आपको हम बताएंगे। कितने परसेंट मतलब क्या कुछ इसमें कट ऑफ कैसे बनाते हैं सब आपको बताएंगे। तो आप लोग जुड़े रहिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जो भी आप लोगों की क्वेरी हो। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें मेंस का सिलेबस देखेंगे और आगे बात करेंगे इससे। तो देखिए, ये जो हमारा है स्टेज, अब स्टेज 1 की तो हम बात ही नहीं करेंगे। स्टेज 2 में ये देखिए हमारा क्या क्या आएगा। आप लोगों को जैसे पता ही होगा कि हमारा स्टेज 2 में हमारा 4 सेक्शन में डिवाइड होगा, मतलब 4 सेक्शन में डिवाइड होगा। फर्स्ट सेक्शन में हमारा मैथ और रीजनिंग आएगी, जो कि इसके 30 क्वेश्चन रहेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन 3 नंबर का रहेगा। और सेक्शन 2 में हमारा क्या इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस आएगी, जिसके टोटल 60 क्वेश्चन रहेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन 3 नंबर का रहेगा। ठीक है। और सेक्शन 3 में हमारी कंप्यूटर रहेगी और सेक्शन 4 में हमारी टाइपिंग टेस्ट होगा। तो जो कि कैसे क्या करना है, कहाँ से तैयारी करना है, वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो पहली बात तो ये पूरा हमारा जो है सेम बिल्कुल डिट्टो ये क्या एसएससी का पैटर्न फॉलो कर रहा है। तो आपको एसएससी के हिसाब से तैयारी भी करना चाहिए। तो क्योंकि एसएससी में जैसे हमारा प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन पूछता है ना, सब कुछ पूछता है। तो उसी हिसाब से इसका जो है इसका आपको दिखाता हूँ। ये हमारा ये जो है टॉपिक वाइज है, जो हमारा मैथ का और सारे जो सेक्शन है उन सब का टॉपिक वाइज बिल्कुल सेम टू सेम एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल के मेंस की तरह है। पूरा कंप्यूटर का सिलेबस ये सब हमारा एसएससी सीएचएसएल सीजीएल मेंस की तरह है। और हमें पता है कि हमारा 2 बार सीजीएल मेंस हो चुका है, सीएचएसएल मेंस भी हो चुका है। ठीक है। तो हम लोग उसी हिसाब से इसको देखेंगे कि हमारा मतलब इसमें कैसे क्या हम लोग इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, आपको देखिए मैं सीजीएल मेंस दे चुका हूँ, इसलिए आपको बता रहा हूँ। आपको बस क्या करना है इसमें, अगर आप तैयारी करें, आप एसएससी सीजीएल के हिसाब से तैयारी कीजिए। तो देखिए आपको इसमें क्या करना है, मैथ में बस जो एसएससी सीजीएल में जो हमारे जो भी 2022-23 में जितने भी एसएससी के पेपर हुए हैं, सभी के मैथ और रीजनिंग के पेपर सॉल्व करिए आप लोग। ठीक है। मैथ और रीजनिंग के पेपर मतलब प्रीवियस ईयर 2 साल मतलब 2022 और 23, है ना। अगर आप 21 के भी कर सकते हैं सॉल्व तो बहुत अच्छा है, लेकिन 22 और 23 के तो ज़रूर करिए। और केवल एसएससी सीजीएल नहीं, ये एसएससी में आपको सीजीएल सीएचएसएल है ना, और भी एग्ज़ाम होते हैं जो सीपीओ और स्टेनो के एग्ज़ाम होते। स्टेनो में तो मैथ नहीं आती है, लेकिन उसमें इंग्लिश तो आती है। तो मतलब एसएससी के 2 साल में जो भी एग्ज़ाम हुए सभी के आपको प्रीवियस ईयर करना है। बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल मैथ के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर ही रहते हैं, पूरे फॉर्मूले पे आधारित। बिल्कुल पूरा पेपर प्रीवियस ईयर रहता है। ठीक है। तो आपको इतना करना है, मैथ और रीजनिंग में पूरा प्रीवियस ईयर लगाना है। इसमें आपको चैप्टर वाइज पढ़ने की कुछ ज़रूरत नहीं। और रीजनिंग में जो कि हमारा स्कोर रीजनिंग में मैथ से भी कम आ रहा है। ठीक है। हर बार सारे लड़कों का, अधिकतर लड़कों का, कम से कम 90-95% लड़कों का स्कोर एसएससी सीजीएल मेंस में मैथ से कम आया है, क्योंकि रीजनिंग बहुत अच्छे लेवल की पूछ रहा है। सबसे ज़्यादा इसमें जो हमारे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस रहते हैं उसमें
बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछ रहा है। और कुछ इन्होंने जैसे अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाले हैं, इनइक्वालिटी के भी क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। तो ये आप इस तरह कर सकते हैं। तो 2 साल का आपको करना है। और इंग्लिश के लिए भी सेम आपको रहेगा। इंग्लिश के लिए क्या करना है आपको, इंग्लिश के भी आपको सारी बुकैप्स और कम से कम 2021, 22, 23 की करना है। और प्लस सबसे ज़रूरी चीज़, इंग्लिश में आपको प्रैक्टिस सेट देना है। ठीक है, तो आपको तो इंग्लिश में आपको प्रैक्टिस सेट देना है। इंग्लिश के लिए नहीं, प्रैक्टिस सेट तो आप पूरा देंगे, पूरा मेंस का प्रैक्टिस सेट दीजिए। ठीक है। और मैथ और इंग्लिश के लिए जैसे कि हमारा क्या, हम लोग जानते हैं जो हमारा टेक्स्ट बुक होता है, टेक्स्ट बुक, इसमें अच्छे टेस्ट देता है टेक्स्ट बुक। और ओलिव बोर्ड, ये दोनों चल रहे हैं इस समय। ठीक है, तो आप लोग इन दोनों में देखिए। बाकी टेक्स्ट बुक का मैंने देखा है बहुत अच्छा रहता है। तो टेक्स्ट बुक में सेक्शनल टेस्ट भी रहते हैं, फुल टेस्ट भी रहते हैं। तो मान के चलिए उन्होंने जो आपको मतलब जो उन्होंने जेएस इस बार आपके इसके दिए हैं, डीडीए जेएसए के कुछ टेस्ट पड़े होंगे, देख लीजिएगा। तो उससे बढ़िया आप लोग एसएससी के दीजिए पेपर, उसमें उसमें एसएससी के दिए होंगे। तो आप एसएससी के पेपर उससे दीजिए। और अगर आपको टेक्स्ट बुक से टेस्ट सीरीज परचेज करना है, तो आपको मैं कोड दे दूंगा, जो कि जिसका यूज करके आपको कुछ आपके बेनिफिट मिल जाएगा, है ना। आपको 30-40 रुपए का और भी बेनिफिट मिल जाएगा अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे तो। ठीक है, तो आपको टेक्स्ट बुक में एसटी देना है, टेस्ट देना है। और आपको जनरल अवेयरनेस के लिए क्या करना है, आप तो पहले तो इसको केवल मेंस देख लीजिए। एसएससी, सीजीएल और सीएचएल अभी जो मेंस हुआ है उसको देखिए, और उसके टॉपिक वाइज एनालिसिस कीजिए किस किस टॉपिक से पूछेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल करंट अफेयर में हमारे, जैसे करंट अफेयर में भी इसमें क्या कैसा पैटर्न है, जैसे यूपीएससी जैसा पैटर्न पूछता है। जैसे एक सही है, मतलब 4 विकल्प दे देंगे, इनमें से पहला दूसरा सही है, दूसरा चौथा, ऐसे विकल्प बनते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको उसी हिसाब से, जैसे इसके करंट अफेयर में इम्पोर्टेंट है नियुक्तियां हैं, और हमारे इंडेक्स है, इंडेक्स हमारा है, और समझौते हैं। तो ये समझौते हैं, और तो ये सब बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारे। तो इसमें आपको करंट अफेयर भी करके जाना है, प्लस कम से कम 1 साल की करंट अफेयर पूछता है ये, हाल ही की नहीं पूछता, बहुत कम ही पूछता है। तो करंट अफेयर भी करके जाना है। और टॉपिक वाइज, जैसे कि इसमें आप लोग देख सकते हैं पॉलिटी के किस तरह क्वेश्चन आते हैं और हिस्ट्री के किस तरह आते हैं, तो उसी हिसाब से आप तैयार कर सकते हैं। तो आपको कुल मिला के एसएससी के पैटर्न पर इसकी तैयारी करना है। ठीक है। और अब देखो कंप्यूटर की बताता हूँ मैं इस बार मुझे कोई पोस्ट मिल जाती, पर मेरा फाइनल मतलब सिलेक्शन केवल कंप्यूटर की वजह से ही रुक गया था। ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर में मैं क्वालिफाई नहीं हुआ था, तो इसकी वजह से सब बेकार हो गया था। और ये यहाँ भी क्वालिफाइंग नेचर का है, तो आप लोग इसको बिल्कुल भी हल्के मत लेना, इसकी बहुत अच्छी तैयारी करना पड़ेगा आपको। और मैं बता रहा हूँ, ये कंप्यूटर जल्दी से एक बार में समझ नहीं आती है, तो आप लोग कंप्यूटर बहुत अच्छी तैयारी करना पड़ेगा। तो इसकी अभी से आपको नोट्स बनाना पड़ेगा, मतलब नोट्स बनाइए, उसको रिवीजन कीजिए मल्टीपल टाइम। और कुछ टॉपिक हैं, जैसे हमारा वायरस है, ठीक है, वायरस है, मेमोरी है, पोर्ट है। तो मतलब इससे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, ये टॉपिक तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इससे बनते हैं। वायरस में उसके टाइप कोई ना कोई तो 100% पूछा जाएगा। मेमोरी में तो कैश मेमोरी है हमारी, रजिस्टर के बारे में, रैम रोम सभी के बारे में कुछ ना कुछ पूछ लेते। पोर्ट हमारा कई प्रकार के होते थे, पोर्ट के बारे में भी अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। तो कंप्यूटर आपको अच्छे तैयार करना पड़ेगा। तो इसका भी आप पीडीएफ वगैरह कई चैनल दिए हैं, तो आप उससे ले सकते हैं। ठीक है, या फिर आप टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, तो मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, तो हो गया। अब हम टेस्ट के लिए कहते हैं टाइपिंग टेस्ट। तो आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट बाद के लिए नहीं छोड़ना है, साथ में टाइपिंग करते जाना है।
क्योंकि बाद में लोग ये बहुत पछताते हैं जब उनकी टाइपिंग की वजह से वो पूरा मेंस डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। ठीक है, मेंस तो टाइपिंग और कंप्यूटर का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि हमने जब दिया था बहुत सारे लड़कों की टाइपिंग कंप्लीट नहीं थी जबकि समय पर्याप्त मिला था। तो उसी हिसाब से आपको टाइपिंग भी अभी से तैयार करना है इसकी। ठीक है, तो टाइपिंग कंप्यूटर को हल्के में बिल्कुल मत लीजिएगा। और मैंने बताया कि मैथ और रीजनिंग के लिए क्या करना है, आपको केवल प्रैक्टिस करना है। सबसे पहले आपको कुछ नहीं चैप्टर वाइज पढ़ना है। अगर आप प्री निकाल रहे हैं, प्री में अच्छे नंबर आ रहे हैं, तो इसका मतलब आपने अच्छी रीजनिंग और मैथ कर रखी है। ठीक है, तो मैथ में आपके बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन, तो आपको मैथ और इंग्लिश में बस इतना करना है कि प्रीवियस ईयर एसएससी के लगाइए। और दूसरी चीज़ क्या है, इसमें टेक्स्ट बुक में सेक्शनल कट ऑफ मतलब सेक्शनल टेस्ट देते हैं, तो स्पीड बढ़ा मतलब मैथ और रीजनिंग में आपको स्पीड चाहिए वहाँ पर, और इसके अच्छे नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं। तो स्पीड बढ़ाने के लिए आप सेक्शनल टेस्ट भी दे सकते हैं। इंग्लिश के लिए आप कुछ प्रीवियस ईयर कर लीजिए और बुक ऐप्स और मतलब बुक ऐप सेक्शन बढ़िया करिए। इसमें हाँ, कॉम्प्रहेंशंस का बहुत बड़ा रोल है इंग्लिश में। तो आप लोग रीडिंग अभी से स्टार्ट कीजिए। मान के चलिए आपको 1 महीने से ज़्यादा का समय मिल सकता है, क्योंकि जैसे कि CGL और CHL दोनों में 1 महीने से ज़्यादा का समय मिला है, तो आपको इसमें भी मिल सकता है। तो उसी हिसाब से आप आज से ही रीडिंग स्टार्ट कर देंगे तो कॉम्प्रहेंशन अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं हम कि हमारा जो रिजल्ट कब तक आएगा। तो मैंने बता ही दिया है कि मान के चलिए जैसे कि 1 महीना डेढ़ कम से कम 1 महीना तो आपको किसी भी हालत में मिलना ही चाहिए। ठीक है, 1 महीना से ज़्यादा ही मिलेगा आपको समय, तो अभी से स्टार्ट कर दीजिए। रिजल्ट का वेट, जिसने रिजल्ट आने के बाद तैयारी स्टार्ट की तो उसका समझ लीजिए आप, वो बाद में यही सोचता है कि पहले ही कर देते तैयारी, है ना। तो आपको ये भी पता चल गया। और इसमें टाइपिंग का भी मैंने बता दिया, सेम डे होगी। और टाइपिंग का ये डाउट भी किसी को ना हो कि बाद में होगी, बिल्कुल सेम डे होगी। और आपको एक चीज़ में करनी है, हिंदी या इंग्लिश किसी एक में करना है। तो 10 मिनट की टाइपिंग होगी आपकी। और देख लीजिए सेक्शनल आपका क्वालिफाइंग मार्क्स क्या है हमारा। तो UR के लिए 40%, OBC के लिए 35%, SC ST के लिए मतलब कुछ भी कहिए, इसका कोई वैल्यू ही नहीं होती है। जो कट ऑफ बनाते हैं उसे आपने क्वालिफाई किया है तो ठीक है, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हो। ठीक है, तो इससे कोई मतलब ही नहीं रहती है उसकी सब। हाँ, और इसकी सेक्शनल हमारी जो है सेक्शनल कट ऑफ भी बनती है। तो आप लोग ध्यान से इसका हर चीज़ करिएगा। ठीक है, हर चीज़ का आपको लेके चलना पड़ेगा। तो चलिए, और हम कट ऑफ की बात करते हैं। तो देखिए सभी के आंसर की आ गई है। इस तरह हम कुछ भी कट ऑफ नहीं बता सकते, वो आप लोग भी जानते हैं। बताने को तो हम कुछ भी कट ऑफ बता सकते हैं, लेकिन यदि आपको बिल्कुल सटीक कट ऑफ जाननी है कि किस मतलब कितना सेफ स्कोर रहे कि हम तैयारी स्टार्ट कर दें, ठीक है, तो आप लोगों को मैं गूगल फॉर्म दे दूंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग गूगल फॉर्म भरें। इसके लिए आपको भी कुछ करना होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजिए। गूगल फॉर्म में सब आप अपना मार्क्स वगैरह उसमें गूगल फॉर्म में फिल कर सकते हैं, तो उसको फिल करिए और सभी में आप अपना स्कोर बताइए। तो गूगल फॉर्म ज़रूर फिल करिएगा। और जिसको टेक्स्ट बुक की सीरीज की परचेज़ करनी है तो और एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेना है, तो मैं उसको भी कोड मेरे कोड्स का यूज करके आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हैं। बाकी और भी जानकारी पाने के लिए आप जुड़े रहिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू।